हेलो एवरीवन, दिस इज स्वाति और इस वीडियो में बात करूंगी। हम वहाँ पर बोलते हैं ना मैनेजमेंट इज़ यूनिवर्सल, मैनेजमेंट इज़ यूनिवर्सल। तो मैनेजमेंट इज़ यूनिवर्सल का मतलब क्या होता है? तो अगर आप कॉमर्स के स्टूडेंट हो तो आपको ये पता है कि मैनेजमेंट क्या है, ठीक है। और मैनेजमेंट इज़ यूनिवर्सल, ये मैनेजमेंट की एक कैरेक्टरिस्टिक है। अब वो यूनिवर्सल क्यों है? तो देखो, मैनेजमेंट हर जगह यूज़ होता है, ठीक है। किसी भी जगह, हमारे घर पे भी मैनेजमेंट होता है कि कौन सा काम कर रहा है, क्या इनकम है, क्या सेविंग्स है। तो ये हर चीज़ जो मैनेजमेंट में आता है, हर हमारे घर पे होता है, हमारे स्कूल में होता है, हर मंदिर में होता है, ट्रस्ट में होता है, कंपनीज़ में। तो कंपनीज़ का तो ये काम ही है, कंपनीज़ में होता है, हर जगह होता है। इसीलिए मैनेजमेंट यूनिवर्सल है, यूनिवर्सल प्रोसेस है, हर जगह यूज़ होती है। सो ऐसी मोर वीडियोज़ के लिए डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।